अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप देख रहे हो ये पटेरी बकरी हैं। अभी हमारे पास घास वगैरह ज़्यादा अच्छा हो गया बकरी के खाने के लिए, क्योंकि बारिश बहुत अच्छी हुई है हमारे पास। ये दूध वाली बकरियां हैं, आप देखने कितनी खूबसूरत लग रही हैं। इस बकरी के सींग देखो बहुत ख़तरनाक हैं, जैसे कि हिरन के सींग हो। ये है सिंध की पटेरी बकरियां। इसमें दूध भी ज़्यादा होता है, दूध की बहुत अच्छी होती हैं। ये आप देख रहे हो एक ही कलर की, एक ही नस्ल की बकरियां होती हैं। ये इसमें दूध भी ज़्यादा होती है। ये बहुत महंगी होती है, 1.5 लाख की, 1 लाख की, 1,23,000 की। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।